नहीं नहीं अभी नहीं उठ पा रहा है, कमजोरी है शरीर में। निकाल दो कमजोरी, कमजोरी है तब है ना कोई। निकाल दो कमजोरी। कैसे निकाल दीजिएगा? हाँ बोले अभी क्या उधर हट गया बस का क्या ना भला मिलेगा। हमको भला नहीं है हजार छिकले गलती है सर क्या बना है। आप अपना घर वाला कहता है, अपना घर वाला कहता है। हाँ उन्हें समझा शुक्र है।